बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप। आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही मज़ेदार ब्रेड पैटीज। लेकिन उससे पहले मेरी आप सबसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स को शेयर कीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमें कुछ ब्रेड चाहिए, 2 खाने के चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, हाफ कप मेयोनीज, 3 से 4 खाने के चम्मच केचप, 1 चाय का चम्मच जीरा, 1 चाय का चम्मच नमक, 1 चाय का चम्मच रेड चिल्ली पाउडर, हाफ चाय का चम्मच ब्लैक पेपर, कुछ हमें ब्रेड क्रम्स चाहिए, 1 कप शिमला मिर्च लिए कट की हुई, 1 कप हमने प्याज लिए, इसको चॉप कर लिए, 1 कप हमने बारीक चॉप की हुई गाजर ली है, 2 कप हमें ऑयल चाहिए, 2 अदद अंडे, हाफ केजी कीमा, कुछ हमें पानी चाहिए। चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम फिलिंग रेडी करेंगे। इसके लिए हमने फ्राई पैन लिए, इसमें हम 2 से 3 खाने के चम्मच ऑयल ऐड करेंगे। ऑयल को गर्म करेंगे। ऑयल गर्म हो चुका है, अब इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे। इसको फ्राई करेंगे। अदरक लहसुन का पेस्ट फ्राई हो चुका है, अब इसमें जीरा ऐड करेंगे। 4 से 5 सेकंड इसको फ्राई करेंगे। अब कीमा ऐड कर देंगे। तो अच्छे से मिक्स करेंगे। तीन से 4 मिनट हम कीमे को पकाएंगे। अब इसमें गाजर ऐड करेंगे। इसको मिक्स करेंगे। मज़ीद 3 मिनट तक इसको फ्राई करेंगे। गाजर और कीमा फ्राई हो चुके हैं, अब इसमें शिमला मिर्च ऐड कर देंगे, प्याज, नमक, सूखी मिर्च पाउडर, ब्लैक पेपर, थोड़ी सी हम रख लेंगे। इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये अच्छे से मिक्स हो चुका है, अब इसको कवर करेंगे। 4 से 5 मिनट लो फ्लेम पे इसको पकाएंगे। तकरीबन 5 मिनट हो चुके हैं, इसको चेक करेंगे। इसको हिलाएंगे। हमारी फिलिंग रेडी है। फ्लेम को हम ऑफ कर देंगे। फिलिंग को हम ठंडा करेंगे। फिलिंग को हम बाउल में निकाल लेंगे। फिलिंग को हमने निकाल लिए, जिसको कुछ देर ठंडा होने के लिए रख देंगे। फिलिंग ठंडी हो गई है, उसमें मेयोनीज ऐड करेंगे। केचप, इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
ये अच्छे से मिक्स हो गए। इसको हमने साइड पे कर लिए। अब एक बाउल लेंगे, अंडा लेंगे, इसको निकाल लेंगे, दूसरा अंडा भी निकाल लेंगे। थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे, बची हुई ब्लैक पेपर, थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, अंडे को फेंट लेंगे, अंडों को हमने फेंट लिए, इसको हम साइड पे कर देंगे। ब्रेड का एक पीस लेंगे, कटोरी लेंगे, तो इस तरह से कट कर लेंगे। इसी तरह हम दूसरा प्लेट लेंगे, इसको भी इस तरह से कट कर लेंगे। अब ब्रेड रखेंगे, एग लेंगे, ब्रेड पे एग लगाएंगे, इसके ऊपर फिलिंग रखेंगे, इसको फैलाएंगे, इसको साइड पे कर देंगे, दूसरी स्लाइस उठाएंगे, इसको भी वॉश करेंगे, इसको इसके ऊपर रख देंगे, एक रेडी है। इसी तरह हम सब रेडी कर लेंगे। सब ब्रेड पैटीज रेडी है। अब हम इसे फ्राई करेंगे। हमने कढ़ाई ली है, कढ़ाई में हम तकरीबन 2 से 3 कप ऑयल डालेंगे। ऑयल को गरम करेंगे, एक पैटीज उठाएंगे, इसे एग में डिप करेंगे, क्रम्स लगाएंगे, ऑयल में डाल देंगे। इसी तरह हम दूसरा उठाएंगे, एग में डिप करेंगे, क्रम्स लगाएंगे, ऑयल में डाल देंगे, इनको फ्राई करेंगे। इनको पलट देंगे, इसको भी फ्राई करेंगे। ये फ्राई हो चुका, अब हम इसको निकाल लेंगे। इसी तरह हम बाकी के पैटीज रेडी कर लेंगे। Thanks for watching. Please subscribe my channel for more videos.